श्री गोलू टू वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं जोगनी वाटरफॉल। बेंच नीचे कर कहाँ ले अरे क्या बंदे मैं नानी भी यार बंद कर बेटा तुमसे ना हो पाएगा। तो गाइस हम जा रहे हैं एंजॉय करने के लिए। तो गाइस वो बेंचो इतना डोसा है हजार ओ 12 ओ 13 भाई केरी की सीधी कैसी गिरी है पूरी यहाँ पर। अभी मजा आएगा ना भिड़ो नानजी भाई, अभी आएगा रोड पे। नो नो नो। A few moments later. Years later. तो गाइस अभी मैं यहाँ से घुसने वाला हूँ। तो हम जा गए थे जोगनी वाटरफॉल। ये देखे दोस्तों ऐसी ऐसी चीजें पार करनी पड़ेगी। तो गाइस यहाँ से बहुत ही दिक्कत परेशानी लिमिट देखे दोस्तों, ऐसे निकलो, ऐसे निकलना पड़ता है भाई। तू लम्बा मत पड़ी नीचे को कैमरामैन। Thanks for watching.